मैं यूटीएस इंजीनियर से सैयद उमर बात कर रहा हूँ। आज का वीडियो L&T कमांड PC 300-7 वायरिंग कंप्लीट हार्नेस, ये मॉनिटर डिस्प्ले का वायरिंग हमें, और ये कैबिन मेन हार्नेस है। और ये बाहर का टाइप से हार्नेस कंप्लीट। चलिए शुरू करते हैं। ये पुराना वायरिंग हार्नेस है, आप देख सकते हैं। इसका पूरा इंसुलेशन हटा के नया इंसुलेशन करने वाले हैं। ये पूरा पाइप पूरा निकाल के रिमूव करके वायरिंग अच्छी तरह साफ करके उसमें पहले डीजल या गैस के तेल से साफ करके वाटर वॉश करने का है। पूरा कनेक्टर के साथ क्लीन करना है हम लोग। आप देख सकते हैं वाटर वॉश कंप्लीट क्लीन हो रहा है। क्लीन होने के बाद अच्छी तरह एयर कनेक्टर और फ्यूज बॉक्स के अंदर वायर के पूरा एयर के जरिए से पूरा ड्राई कर रहे हैं हम लोग। अच्छी तरह हवा मारने के बाद एयर से क्लीन होने के बाद उसको अच्छी तरह सुखाया जाता है। ये PC 300 L&T कमांड PC 300-7 यूपी कंट्रोलर है। अब मैं वायरिंग हम पूरा कंप्लीट करने वाला हूँ। ये मॉनिटर डिस्प्ले चेक करने वाला हूँ। इक्वेशन फिक्स बैक साइड का पैनल पूरा कंप्लीट पॉलिशिंग मीटर के साथ। और गवर्नर मोटर इसमें से चेक करने वाला है। हम लोग पावर सप्लाई देख के पूरा चेक कर रहा हूँ मैं। 24 वोल्टेज रेंज में रख के चेक करना है। ऑटो एडिट है ना, ఫుల్ చేసి పెట్టండి గురుగారు, పెంచి పెట్టండి ఫుల్. ऑटो एडिट। वायरिंग हार्नेस कंप्लीट चेक होने के बाद हम इंसुलेशन करने वाले हैं। आप देख सकते हैं ये हेल्ला ब्रांड का है, गुड क्वालिटी का। आप देख सकते हैं हेल्ला का। अभी मैं पूरा इंसुलेशन करने वाला हूँ। हमारे पास
कोमेंसो के इलेक्ट्रिकल वायरिंग हार्नेस कंप्लीट अवेलेबल है, मिल जाएगा। कोमेंसो PC300, PC210, यमो, PC130, PC450 अवेलेबल है। गुड कंडीशन के साथ हम आपको वारंटी के साथ सर्विस करेंगे हम लोग। मेरा मोबाइल नंबर स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, शो कर रहा है 9866905244। मेरा वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। वायरिंग हार्नेस के अंदर जो भी मेल फीमेल का कपलर या कनेक्टर गया हुआ है उसको नया डाल देते हैं, और हम लोग इंटरनल कनेक्शन इंस्टॉलेशन भी बहुत ओरिजिनल जैसा बहुत बेहतरीन अंदाज में कर देते हैं। आप मेरे वीडियो में देख सकते हैं। कंप्लीट टेप होने के बाद हम लोग इंसुलेशन पाइप डालने वाले हैं। पूरा पाइप डालने के बाद फाइनल में फिर से हम लोग पूरा चेक करते गवर्नर मोटर से और मॉनिटर डिस्प्ले जीपी कंट्रोलर से। आप देख सकते हैं ये J01, J02, J03, J04 और 5, 6, 7 ये कंप्लीट इंटरनल कनेक्शन रहते हैं। इसका ओरिजिनल कनेक्शन दे रहे हैं हम लोग। उसके बाद इंस्टॉलेशन पूरा कंप्लीट हो जाएगा। आप देख सकते हैं हमें बेस्ट क्वालिटी का इंसुलेशन पाइप यूज़ करने वाले हैं, यही है वो। वायरिंग हार्नेस पूरा कंप्लीट ओरिजिनल जैसा बना के हम टेस्ट करने वाले हैं।
हमारे पास कंप्लीट कमेंट्स एक्सकवेटर का मॉनिटर डिस्प्ले, जीपी कंट्रोलर, PC210 इंजन ECM, वायरिंग हार्नेस और इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स अवेलेबल है। मेरा व्हाट्सएप नंबर भी यही है। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर 9866905244। हम लोग हाइड्रोलिक, इलेक्ट्रिकल और इंजन टोटल सर्विस, रिपेयर, स्पेयर्स, सेल्स एंड सर्विस अवेलेबल है। आप देख सकते हैं अभी अब टेस्ट करते समय डिस्प्ले में, अब ऑन कर रहे हैं हम लोग, डिस्प्ले में E02, E05, E02 PC, EPC, LS, EPC का डिस्कनेक्ट होने की वजह से आएगा एरर कोड। E05 गवर्नर मोटर डिस्कनेक्ट के वजह से आएगा। अब हम लोग कनेक्शन देने के बाद आप देख सकते हैं मॉनिटर डिस्प्ले में गवर्नमेंट मोटर कनेक्शन। अभी गवर्नर मोटर का कनेक्शन दे रहे हैं। E05 शो नहीं करेगा डिस्प्ले में। उसके बाद आप देख सकते हैं E05 हट गया, ओके है। अभी E02 है। हम लोग PC, EPC, LS, EPC का भी कनेक्शन देने वाले हैं 100 का। आप देख सकते हैं ये भी ओके है। ऑन। अभी हम लोग पोटेंशियल मीटर आप देख सकते हैं। ये पोटेंशियल मीटर ऑन करने के बाद गवर्नर मोटर ऑन होगा, एक्सीलरेटर देगा और ऑटो आइडल भी चेक करने वाले हैं। ओके, कंप्लीट चेकिंग ओके है। ये कंप्लीट वायरिंग हार्नेस कंप्लीट है, कंप्लीट हो गया। और मेरा वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।